सो हेलो एवरीवन। तो आज अपने पास है iQZ3 5G मोबाइल है भाई। तो इसके ऊपर FRP लॉक है। बहुत इजी स्टेप है, ना टॉक बैक की ज़रूरत है ना PC की ज़रूरत है। विदाउट इन सब चीज़ों से हम हैंड से ही इसे ओपन कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ इसका तरीक़ा। सबसे पहले अपना वाईफाई कनेक्ट कर लें आप। देखिए इसमें जैसे कि जीमेल लगा हुआ है, आप सब देख सकते हैं। यहाँ पे टॉक बैक भी ऑन नहीं होगा, कुछ काम नहीं करेगा। आपको अपने लैंग्वेज चेंज करना है। पहले तो कौन सा भी लैंग्वेज ले लें, थोड़ा सा बैक आ जाएं। फिर हमें अपना लैंग्वेज ठीक करना होगा। बैक आ जाएं और अपना लैंग्वेज चेंज कर लें, जो पहले था वही रख लें। गौर से देखिए इसे और प्लीज़ वीडियो को स्किप मत कीजिए। यहाँ पर आपको एक्सेसिबिलिटी मेन्यू में जाना है। सेकंड वाले ऑप्शन पर जाइए। यहाँ पर अलाउ कर दे। जैसे कि आप देख रहे हैं राइट साइड ग्रीन टिक आ रहा है, उसे ऑन करना है हमें, उसे दबाना है। गूगल असिस्टेंट पे जाना है, ओपन यूट्यूब इधर कहना है आपको। जैसे ही अपना यूट्यूब ओपन हो गया भाई, अपना आधे से ज़्यादा काम इधर ही ख़त्म समझो। जैसे कि आप सबको तो पता ही होगा, यहाँ से तो नॉर्मल ही है। FRP बाईपास या फिर ऐड रोम या फिर VN रोम, आप कुछ भी डाल सकते हैं इधर। लैंग्वेज ठीक कर लें अपना। बहुत इजी है, विदाउट टॉक बैक के बगैर या विदाउट PC के बगैर। ये लेटेस्ट ट्रिक है गाइस। आपको यहाँ पे सेटिंग में जाना है। मैं आपको इसका मॉडल फिर एक बार बता देता हूँ। iQZ3 5G मोबाइल है, एंड्रॉयड वर्जन 13 है। सो गाइस डू इट केयरफुली। बहुत इजी है, बहुत सिंपल है। फ़ोन क्लोन करना है हमें, इसके लिए हमें दूसरा फ़ोन भी लगेगा। तो आपको और एक फ़ोन लेना है। दूसरा फ़ोन लेके उसमें क्विक शॉर्टकट मेकर ऐप इंस्टॉल करना है। दूसरे फ़ोन में आप अपना क्विक शॉर्टकट मेकर ऐप इंस्टॉल कर लें। मेरे दूसरे फ़ोन में क्विक शॉर्टकट मेकर ऐप इंस्टॉल हो रहा है, मैं आपको बता देता हूँ जस्ट अभी। तो ये रहा अपना क्विक शॉर्टकट मेकर ऐप, दूसरे फ़ोन में इंस्टॉल कर लें। सिंपल है गाइस, बहुत सिंपल है। फ़ोन क्लोन पे दबा दिए आप। यहाँ पे हर एक चीज़ को अलाउ कर देना है। वीडियो को स्किप मत कीजिए, स्किप करने से आपको प्रॉब्लम होगी। सिंपल सा थिंग है। नाइन्टी 99% अपना काम यहाँ पर ख़त्म हो गया ब्रो। विथ लाइव प्रूफ मैं आपको बताऊँगा FRP लॉक कैसे खोलते हैं। ये लेटेस्ट ट्रिक है ब्रो। क्या बोलते कंपनी, जस्ट मुझे वन ऐप चाहिए, वो है क्विक शॉर्टकट मेकर। बाकी सब को आप डिसलेक्ट कर दे। जस्ट वन ऐप को सेलेक्ट कर दे, क्विक शॉर्टकट मेकर क्लोन कर दे। वीवो के ज़्यादातर फ़ोन इसी तरीके से खुल जाएंगे, आप ट्राई करके देख लेना ज़रूर। सो गाइस यहाँ पर हमें रिसेंट्स में जाना है, ऊपर राइट साइड।
ऐप डायरेक्टली इंस्टॉल हो जाएगा। ये जस्ट इसे ओपन कर देना। यहाँ पर फैक्ट्री रीसेट या फिर फैक्ट्री टेस्ट, ओके गाइज लिसन इट केयरफुली, फैक्ट्री टेस्ट, ठीक है, थर्ड वाले ऑप्शन पर दबाना है। फिर इसके इंजीनियरिंग मोड में चले जाना है, थर्ड वाले इंजीनियरिंग मोड में, बैक टू होम में जाना है, ख़त्म। लो खुल गया देखो जी, विथ लाइव प्रूफ बतला रहा हूँ। ज़रा लाइक और चैनल को क्या बोलते हैं सब्सक्राइब कर दो।